Good morning बच्चों, welcome you all to online classes. This is your English video. In English we are starting phonic sound of U. Before I start my class, I remind you कि बच्चों हम लोग कर रहे थे phonic sound और phonic sound में हम कर चुके हैं क्या क्या कर चुके हैं phonic sound of A, E, I, O और लास्ट बचा हमारा U. तो आज हम स्टार्ट करेंगे फोनिक साउंड ऑफ यू। तो सभी बच्चे अपनी बुक निकाल लीजिए। ओके, नाउ ओपन योर बुक एंड पेज नंबर 16। पेज नंबर 16 फोनिक साउंड ऑफ यू। ओके, तो यू को हम कैसे प्रोनाउंस करेंगे, कैसे बोलेंगे? या तो अ, यू का साउंड कैसा आता है? या तो अ आता है या फिर ऊ। आ भी आता है कहीं कहीं पे हम ऊ की तरह भी यूज़ करते हैं। देखिए, आपको मेरे साथ में पढ़ेंगे आप तो अच्छी से समझ में आ जाएगा। जैसे कि GUN, GUN, यहाँ पे यू का साउंड आएगा अ, तो GN, गन, इसे हम क्या पढ़ेंगे बच्चों? गन। यहाँ पे यू का साउंड कैसा आया? अ। ऐसे ही NUN, NUN, नन, क्या आया? नन। ना और ना के बीच में क्या गया? ना बोलो, नन ना हो गया तो नन, अन का साउंड आया अ। SUN, सन, SUN, सन। नेक्स्ट है कि HUG, ग, जी का साउंड क्या आएगा? ग और एच का साउंड ह, हग, हग, क्या आया? हग। यहाँ पे आ रहा है, यू का साउंड किससे आ रहा है? आ रहा है। उसी तरह से देखिए PLUG, PL का साउंड आया प्ल, ग, प्लग, प्लग। यू का साउंड को हम कैसे लेके आ रहे हैं? अ के साउंड से, अ। ऐसे ही देखिए DUCK, क्या हुआ? डक, क्या बोलेंगे? डक। यहाँ पे यू का साउंड कैसा आया? अ, क्या आया? अ। यहाँ नेक्स्ट वर्ड देखिए, बहुत ध्यान से देखिएगा, MOUTH। तो MO, माँ, और ओ को हम यहाँ आऊ कहेंगे, ओ यू मिलके बना देंगे आऊ। क्या बनाएंगे? ओ यू मिलके आऊ, माऊ। थ, TH मिला क्या हो गया? थ, माऊ, आऊ, थ, माउथ। फिर से बोलिए, माँ आउ थ, माउथ। यहाँ पे ओ और यू ने मिलके बना दिया आउ, आउ, और TH का साउंड होता है थ, तो MOUTH, माउथ। नेक्स्ट देखिए TRUCK, TR से साउंड आया ट्र, ट्र, यू से साउंड आया अ, और CK क, ट्रक, क्या आया? ट्रक। यू का साउंड आया अ, ट्रक, TRUCK, ट्रक। कुछ वर्ड्स हैं, इनको ध्यान से देखिए, जो लास्ट में UG आएगा उनसे वर्ड बनते हैं। DUG, डग, HUG, हग, JUG, जग, MUG, मग, RUG, रग, PLUG, प्लग। फिर देखिए लास्ट में UN साउंड से क्या बनेंगे? BUN, बर्न, FUN, फर्न, GUN, गन, NUN, नन, RUN, रन, SUN, सन। फिर UCK, जिन वर्ड्स के लास्ट में UCK आएगा उन्हें कैसे पढ़ेंगे? CHUCK, चक, CH का साउंड होता है च से, चक, चक। CL से है क्लक, CLUCK, क्लक। DUCK, डक, UC के साउंड क्या करता है? अक, UC का साउंड क्या करता है? अक से। LUCK, लक, PLUCK, प्लग, TRUCK, ट्रक। ठीक है। फिर है UMP, UMP को क्या बोलेंगे हम? CLUMP, क्लम, DUMP, डम, HUMP, हम, और JUMP, जम, LUMP, लम, TRUMP, ट्रम्प। तो स्टूडेंट्स देखिए, मैंने ये पूरा कंप्लीट आपको रीडिंग करवा दी है। ठीक है, अब आपको क्या करना है? पहले फर्स्ट होमवर्क क्या होगा? आपका फर्स्ट होमवर्क होगा
कि आप इसकी अच्छी तरह से इसकी रीडिंग करेंगे, आप इसको पढ़ना सीखेंगे। जितने भी वर्ड्स हैं सारे के सारे आप इनको एटलीस्ट 5 टाइम्स आपको अच्छे से रीडिंग करेंगे, बार बार बोलेंगे, बार बार पढ़ेंगे, तभी आप अच्छे से पढ़ना सीख पाएंगे। ओके। और जो आपके ये वर्ड्स लिखे हुए हैं, ये देख रहे हैं आप, इनको आप अपनी कॉपी में इनके पिक्चर्स ड्रॉ करके इसको आपको क्या करना है, अपनी कॉपी में लिखना है। ठीक है, अपनी कॉपी में बहुत सुंदर सुंदर हैंड राइटिंग में अपना काम ये कंप्लीट कर लीजिएगा। आज के वीडियो में बस इतना ही, हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।